हेलो मिस मोनिका जी, आपको कोई तहे दिल से याद किया है। कृपया करके अपना थोड़ा सा समय निकालिए और जल्द से जल्द अपना कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस मोनिका, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस मोनिका, आपसे कोई बहुत ही जरूरी बात करने के लिए आपको कॉल किया है। कृपया करके अपना जरा सा समय निकालिए और जल्द से जल्द अपना कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस मोनिका, प्लीज पिक अप द कॉल।